नमस्कार दोस्तों, अगर आप लोग भी पोल्ट्री फार्मिंग का बिजनेस करने का सोच रहे हैं और बिजनेस के माध्यम से अच्छी कमाई करना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए ही है। तो ये जो वीडियो में आप लोग जो ब्रीड देख रहे हैं इसका नाम है सतपुड़ा देसी, जो कि देसी का क्रॉस है। ठीक है, तो इस ब्रीड के बारे में आपको बता दूं कि ये ब्रीड जो है ये 2 से ढाई महीने में तैयार हो जाती है और करीबन 1 से 1.5 किलो के बीच में हो जाती है और इनका लागत भी बहुत कम है। ठीक है, अगर आप लोग 100 मुर्गे मुर्गियों के साथ में इसको स्टार्ट करते हो तो इसकी जो पूरी की लागत है, इसको पूरा तैयार होने में बच्चे के प्राइस, उसका दाना, उसकी दवा, ये सारा खर्चा कुल मिला के 15,000 रुपये के आसपास बैठता है। और इनको बड़े होने के बाद बाज़ार में आराम से 300 से 350 के बीच में आराम से बेचा जा सकता है। तो इस तरह आप अगर कैलकुलेट करोगे तो आपको 2 महीने में आपको 15,000 रुपये का मुनाफा आराम से मिल जाएगा। क्योंकि अगर आप 100 मुर्गे मुर्गियों के साथ में स्टार्ट कर रहे हैं तो आपको अगर एक मुर्गा मुर्गी आपका 250 से 300 के बीच में बिक रहा है तो इस तरह करीबन आप टोटल 100 मुर्गा मुर्गी आप 25 से 30,000 के बीच में कहीं ना कहीं बेच लोगे। तो इस तरह से पूरा आपका जो मुनाफा है वो कहीं ना कहीं 15,000 के बीच में आएगा। ठीक है दोस्तों, तो जो भी भाई बहन हमारे देसी मुर्गा मुर्गी के साथ में बिजनेस स्टार्ट करना चाह रहे हैं, पोल्ट्री फार्मिंग स्टार्ट करना चाह रहे हैं और बहुत ही कम लागत में शुरुआत करना चाहते हैं तो ये ब्रीड उनके लिए बहुत ही उत्तम है। क्योंकि ब्रॉयलर के साथ में अगर आप स्टार्ट करोगे तो आपको बड़ी पूंजी की जरूरत पड़ेगी और उसमें यूनिट जो मार्जिन है, जो यूनिट में आपका मुनाफा है वो बहुत ही कम होता है। कहीं एक यूनिट में कहीं आपको 5 से 6 रुपये, 10 रुपये से ज़्यादा का मुनाफा आपको नहीं मिलेगा। ठीक है, तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, लाइक कर दीजिए और शेयर कर दीजिए। मिलते हैं अगली वीडियो में।